हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल टेक पीसी डॉक्टर्स। तो आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम एक न्यू वीडियो लेके आए आपके सामने। ठीक है, इसमें क्या है, ये एप्पल का लैपटॉप है, इसका मॉडल नंबर है A1398 लैपटॉप है। बेसिकली हम इसमें क्या दिक्कत आ रही है, इसमें बैकअप का इशू आ रहा है। तो बैकअप का इशू आ रहा है तो जाहिर सी बात है, आपको ही पता लग गया होगा इसमें हम क्या करने वाले हैं, बैटरी रिप्लेस करने वाले हैं। तो ये है इसकी नई बैटरी जो हमने मंगवा ली है। आप देख सकते हैं इसकी नई बैटरी जो हम इसमें इंस्टॉल करने वाले हैं। इस बैटरी के साथ हमें 2 स्क्रू ड्राइवर मिला है जिसकी हेल्प से हम रिप्लेस कर सकते हैं इस बैटरी को। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसकी बैटरी हम कैसे रिप्लेस कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसके स्क्रू ड्राइवर को निकाल लेंगे। इसमें मिला है हमें 2 स्क्रू ड्राइवर। तो ये इस स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से हम इसको ओपन कर लेंगे। कि आप जो भी स्क्रू ओपन कर रहे हैं उसको अच्छे से आप रखिए। अभी हमने इसका स्क्रूज रिमूव कर दिया है। अब ये देखो, जूम करो थोड़ा। अब ये आप देख सकते हैं कि इसकी बैटरी जो है थोड़ी थोड़ी फूल गई है, जिसकी वजह से ये क्या करिए, बैकअप नहीं दे रही है, पुरानी बैटरी है। ठीक है, और लैपटॉप भी काफी गंदा है। तो अब हम क्या करेंगे, 2 काम करेंगे। तो लैपटॉप की सर्विस करेंगे, साथ ही साथ हम बैटरी को रिप्लेस करेंगे। सबसे पहले क्या करना है अपने को, जूम करो। सबसे पहले अपने को क्या करना है, टर्मिनल को हटा देना है। इस टर्मिनल, बैटरी टर्मिनल को हमने डिस्कनेक्ट कर दिया। अब हम दूसरे वाले स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से बैटरी को रिमूव कर लेंगे। अभी ये है ओपनर, जिस ओपनर के हेल्प से हम क्या करेंगे, इसको बैटरी को डिटैच करेंगे इस लैपटॉप से। तो आप देख सकते हैं इस ओपनर की हेल्प से मैं क्या कर रहा हूँ, इस बैटरी को आराम से निकाल ले रहा हूँ। ये देखिए, ये है पुरानी बैटरी जिसको हमने निकाल लिया। ये देखिए, आप देख सकते हैं, आपको थोड़ी थोड़ी ये बैटरी फुली हुई नजर भी आएगी, है ना। अब इस बैटरी को हटा देते हैं। अब हम क्या करेंगे, इस लैपटॉप की थोड़ी सर्विस कर देंगे, क्योंकि ये लैपटॉप बहुत ही गंदा दिख रहा है। ठीक है, लैपटॉप सर्विस करेंगे तो जो फैन में जो एक रफ आवाज साउंड आता है ना, वो भी इसका चला जाएगा। तो सर्विस करने के लिए क्या करेंगे, हम ब्रश की हेल्प लेंगे और इसको क्लीन कर देंगे। अब हम क्या कर रहे हैं, इसके थोड़ा, मैं देख रहा हूँ कि फैन में भी बहुत डस्टिंग है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, फैन के भी डस्ट निकालने के लिए फैन के स्क्रूज निकाल रहा हूँ, सो दैट एक बार इसको अच्छे से सर्विस कर लें। ये यहाँ पे लॉक है, लॉक को हमने हटा दिया। ये बेल्ट निकल गई। अब ये फैन के कुछ लॉक है, फैन का ये लॉक लगा हुआ था जिससे ये अटैच था, ये हमने हटा दिया। ये फैन हट गया। अब इस फैन को भी हम यहाँ से निकाल लेंगे। ये वाला फैन भी हट गया। आप देखो, ये हमने फैन निकाल दिया ताकि इसको हम क्लीन कर सके। अब हम क्लीन करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि पूरा लैपटॉप क्लीन हो चुका है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इसमें दोबारा से ये जो फैन हमने निकाले थे, फैन निकालने का रीजन यही था कि फैन बहुत ज्यादा डस्टी थे। तो हमने फैन भी क्लीन कर लिया है। अब हम थोड़ा फैन भी क्लीन कर लेंगे। अब हम फैन को इंस्टॉल करेंगे। इसलिए इस लैपटॉप में 2 फैन होता है, हम दोनों को इंस्टॉल कर लेंगे सबसे पहले। अब हम फैन को फिट कर रहे हैं इसमें। अब फैन के कनेक्टर को इसमें अटैच कर लेंगे।
देखो मैंने क्या किया, जो भी डस्ट थी इस लैपटॉप की, मदरबोर्ड की, वो हमने हटा दी, क्लीन कर दी अच्छे से। दोनों फैन को क्लीन कर दिया है, फैन को दोबारा से हमने प्लेस भी कर दिया है, और ये स्लीव जो हमने निकाली थी बेल्ट, ये भी हमने प्लेस कर दिया है। अब क्या करेंगे, अब इसमें हम लैपटॉप में जो मेन इशू था जिस पे हम काम कर रहे थे, बैटरी, यह है न्यू बैटरी, और मैं आपको दिखाता हूँ ओल्ड बैटरी। यह है ओल्ड बैटरी। बैटरी बैकअप क्यों नहीं दे रही थी, क्योंकि बैटरी फूल गई थी। अब बैटरी जो फूल जाती है वो थोड़ी डेंजरस होती है यूज करने के, क्योंकि वो ब्लास्ट भी कर सकती है। तो कस्टमर ने बोला कि मैं बैकअप का इशू, तो हमने क्या किया, इसका बैटरी रिप्लेस कर दिया। अब हम इसको इंस्टॉल करने जा रहे हैं। इसको इंस्टॉल करने के लिए देखो, नई बैटरी में क्या होता है, डबल टेप पहले से लगा हुआ आता है। बहुत जेंटली इसको क्या करेंगे, हम निकाल लेंगे। अब ये देखो डबल टेप इसमें पहले से लगा हुआ है, हमें कुछ नहीं करना, हमें बस इसको प्लेस करना है प्रॉपरली। इसको प्रॉपरली हम यहाँ पे प्लेस कर देंगे। बहुत ही इजी इंस्टॉलेशन है इसका, कोई भी कर सकता है। बस इसको हमने प्लेस कर दिया यहाँ पे, और जेंटल प्रेस देंगे ताकि वो जो डबल टेप है जो बैटरी के पीछे लगा हुआ है वो पेस्ट हो जाए। अब ये देखो भाई बैटरी गिरेगी भी नहीं। अभी बैटरी क्यों नहीं गिर रही है, क्योंकि बैटरी में ऑलरेडी टेप था जो जिससे बैटरी चिपक गई है, अच्छे से बैटरी चिपक गई है। अब बैटरी के यहाँ पे दो टर्मिनल है, 1 और 2, ये बैटरी का टर्मिनल है। तो इसको क्या करेंगे, हम इसको लॉक कर देंगे स्क्रू से ताकि ये निकले ना। इसको लॉक करने के बाद फिर हम क्या करेंगे, ये जो आप देख रहे हैं स्लिप, इसको हम सेट कर देंगे इसमें। अब हमने दूसरे टर्मिनल का भी स्क्रू लगा दिया है। अब मैं एक स्क्रू यहाँ का भूल गया था फैन का, ये भी हमने लगा दिया। अब बैटरी प्रॉपरली इंस्टॉल हो चुकी है। अब मैं क्या करने जा रहा हूँ, बैटरी टिम्बल को मैं इसमें दोबारा से लगाने जा रहा हूँ। अब देखो बैटरी लग गई है प्रॉपरली। बैटरी जो होता है वो डिस्चार्ज आती है, एक बार ऑन करके देखते हैं, ऑन नहीं होगा लैपटॉप। बैटरी जो आती है नई बैटरी, वो प्रॉपरली डिस्चार्ज होती है, पहले से डिस्चार्ज रहती है, उसको हमें चार्ज करना पड़ता है न्यू बैटरी को, तब जाके वो ऑन होती है। अभी हमारा बैटरी प्रॉपरली लग चुका है। अब हमने यहाँ से इसको भी रिमूव कर दिया टेप को। तो हम क्या करने वाले, इस कवर को लगाने वाले हैं। ये हमारे ओल्ड कस्टमर है जिनका हमने बैटरी रिप्लेसमेंट किया। आप ये देख सकते हो मेरे शॉप का, मैंने इनको ये भी लगा कर दिया था स्टिकर, तो ये इन्होंने अभी भी संभाल के रखा है। हमने बैटरी प्लेस कर दिया। फ्रेंड्स इस बैटरी के साथ आया था 2 स्क्रू ड्राइवर। ये जो पर्पल कलर का जो स्क्रू ड्राइवर है, इससे क्या होता है, अंदर के सारे स्क्रूज ओपन होते हैं, और ये वाला जो स्क्रू ड्राइवर आप देख रहे हैं, इससे क्या होगा, बाहर के स्क्रू बंद होंगे। मैग्नेट मैंने इस पे लगा दिया। मैग्नेट से क्या होता है, हेल्प मिलती है स्क्रूज को लगाने में। मैग्नेट से क्या होता है कि ये स्क्रू अपने आप इस पे चिपक जाता है। अब हम इसको सारे स्क्रू को स्क्रू ड्राइवर से और मैंने सारे स्क्रूज को दोबारा से टाइट। हमने इस लैपटॉप में बैटरी इंस्टॉल कर दिया है और बैटरी चल भी रही है। बैटरी का परसेंटेज अभी 59% दिखा रहा है। तो और भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को एक लाइक जरूर करें। थैंक यू सो मच। थैंक यू फॉर वॉचिंग।